तो कैसे हैं आप लोग। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटी कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज एक फिर से नया पीसी बिल्ड का वीडियो लेके मैं हाजिर हूँ आपके लिए। तो दोस्तों आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो एक हमने पीसी बनाया है अल्ट्रा गेमिंग के लिए, हाई एंड गेमिंग के लिए, जिसकी कॉस्ट है 90,000 रुपये, 90,000 का आज हम एक यहाँ पे गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे, जो कि स्पेशली मैंने बिल्ड किया है गेमिंग के लिए। तो दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जो सीधी मध्य प्रदेश में रहते हैं, उन्होंने मेरे कुछ वीडियोस देखे थे और मुझसे कॉन्टेक्ट किया था कि उनको भी एक गेमिंग पीसी बिल्ड करवाना है। तो फाइनली ये वाला बिल्ड मैंने उनको करके दिया। तो आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो एक शानदार हाई एंड गेमिंग पीसी होगा, जो कि परफेक्ट रहेगा हाई एंड गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए, 4K गेमिंग के लिए और साथ में एडिटिंग के लिए, 4K एडिटिंग के लिए एकदम ये परफेक्ट रहेगा। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर्स क्या है, कॉस्ट क्या है। इसके बाद में हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को हम चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट बिल्ड का वो एक सीपीयू प्रोसेसर। तो हमेशा की तरह हमने जो सीपीयू बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो एमडी की तरफ से आने वाला R5-3600 एमडी का Ryzen 5 3600 हमने सीपीयू बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर रहता है और इसकी जो अपटर फ्रिक्वेंसी है 4.20 गीगाहर्ट्ज रहती है। एंड ये अनलॉक प्रोसेसर रहता है, यानी आप इसे ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया रहता है गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए। गेमिंग चैंपियन यहाँ पे हमने एक प्रोसेसर इस्तेमाल किया है। तो जो सीपीयू हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 16,750 रुपये, 16750 में आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450M DS3H। ये वाला मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया है, जो कि B450 चिपसेट का मदरबोर्ड रहता है। बहुत शानदार ये रहेगा। तो दोस्तों अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं, हमने इस मदरबोर्ड पर रिव्यू वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो यहाँ पर जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 7,500 रुपये, 7,500 में आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का हुआ है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है G-Skill की तरफ से आने वाली 8+8 में 16GB 3000 मेगाहर्ट्ज की, 3000 मेगाहर्ट्ज की 8+8 में 16GB रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की, जो कि वो शानदार रहेगी, सफिशिएंट रहेगी। 16GB रैम काफ़ी रहती है गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों जब भी आप पीसी बिल्ड करते हैं तो हमेशा रैम इस्तेमाल करें तो उसे 8+8 में इस्तेमाल करें और ये 3000 मेगाहर्ट्ज की होनी चाहिए। तो बहुत शानदार परफॉर्म करता है हमारा पीसी गेमिंग और एडिटिंग में। तो यहाँ पर जो रैम हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये, 7,500 में आपको ये रैम मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है एक SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है WD की तरफ से आने वाली 240GB की 240GB की M2 SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की, जो कि बढ़िया रहेगी, सफिशिएंट रहेगी, काफ़ी अच्छी स्पीड हमें मिलेगी गेमिंग और स्ट्रीमिंग में। तो दोस्तों यहाँ पर जो SSD हमने चूज़ की उसकी कॉस्ट 3,500 रुपये, 3,500 में SSD आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो हमेशा की तरह जो हमने हार्ड डिस्क बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो सीगेट की तरफ से आने वाली बल्कुड़ा ग्रीन 7,200 RPM की 1000GB की 1TB की ये वाली हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों मैंने पहले भी कई बार आपको कहा है कि जब भी आप पीसी बिल्ड करते हैं, पीसी परचेस करते हैं, तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि आप 7,200 RPM वाली हार्ड डिस्क ही खरीदें। इनमें 5,400 RPM वाली हार्ड डिस्क भी आती है जो थोड़ी सस्ती आती है, लेकिन इनकी स्पीड कम रहती है। 7,200 RPM वाली जो हार्ड डिस्क रहती है इसकी स्पीड फास्ट रहती है, तो बहुत बढ़िया ये काम करती है। तो यहाँ पर जो हार्ड डिस्क हमने ली है उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में आपको ये मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है एक लिक्विड कूलर। तो जो लिक्विड कूलर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला 120 mm का ये वाला 8GB लिक्विड कूलर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों यहाँ पे कस्टमर को स्टोव कूलर इस्तेमाल नहीं करना था, इसलिए हमने यहाँ पे लिक्विड कूलर इस्तेमाल कर दिया है। तो यहाँ पे जो हमने कूलर लिया है उसकी कॉस्ट है 6,000 रुपये, 6,000 में ये कूलर आपको मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है पावर सप्लाई SMP। तो जो SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो 650 वाट का, 650 वाट का थर्मल टेक की तरफ से आने वाला ये वाला SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत बढ़िया है, हेवी है, सफिशिएंट रहेगा इस बिल्ड के लिए, सारे पार्ट्स के पावर को आराम से हैंडल कर लेगा। तो यहाँ पर जो SMP हमने लिया है इसकी कॉस्ट है 5,000 रुपये, 5,000 में SMP आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला V200 एक बहुत ही शानदार 8GB कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि साइड से पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट रहता है। साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है और आगे से भी ये ट्रांसपेरेंट रहता है। इसमें 4 फैन रहते हैं, आगे वाले जो 3 फैन है वो पूरी तरह से 8GB रहते हैं और पीछे वाला जो फैन है वो नॉन 8GB रहता है। साथ में इसमें एक स्विच भी रहता है, उस स्विच से आप इसके RGB मोड्स को चेंज कर सकते हैं। तो बहुत शानदार ये लगता है। तो यहाँ पर जो कैबिनेट हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 5,200 रुपये, 5200 में आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो इस बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड GPU। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है Eno 3D का RTX 2060 सुपर 8GB DDR6 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि एक बहुत हाई एंड एडवांस ग्राफिक्स कार्ड रहता है। 4K गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए और 4K एडिटिंग के लिए बहुत शानदार रहता है।
तो यहाँ पर जो GPU हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 33,500 रुपये, 33,500 में आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों जैसा कि हमने देख लिया है कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर्स क्या है, कॉस्ट क्या है। तो आइए दोस्तों अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं, देखते हैं कि असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद में हम इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
go! My friend, from up here, the whole village is trying to kill you. Ah, tell me something I don't know. Just get ready and pick us up. We're running out of rooftop! We can make it. Go, go, go! Ouch! What's a holder? Let's go! Roach! Roach! Wake up! Roach, we can see them from the chopper. They're coming for you, dozens of them. Roach, there's too many of them. Get the hell out of there and find your way to the rooftops. Go! Run for it! Get to the rooftops! Roach, we're circling the area, but I can't see you. You've got to get to the rooftops. Roach, I see you. Jump down to the rooftops and be inside me your position. Go! The camp is very low. I must leave in 30 seconds. Roach, we're running out of fumes here. You got 30 seconds. Left! Turn left and jump down. Come on! Jump for it! Nikolai, we got him! Get us out of here! Where to, my friend? Just get us to the sub. Heads up! Alley on the left! Keep moving! We're almost at the mark! I'm going to cut your tongue out! Squad! Spread out and come through the market! Move! Contacts above us! Breaking from cover! Kanon! Contact! 4 o'clock! Nikolai, ETA 20 seconds. Be ready. Over. Okay, my friend, I am on the way. Everyone get ready. Lock and load. Let's do this. Tango to ground level! Get up! We're gonna get to the helicopter. Head through the gate to the market. Move! Man down! Contact! 4 mobiles on the rooftop! Closing his bar from the south! Tango's moving in the north to the southeast.
We're gonna push through these streets to the market. Ghost! I'm moving! Roger! Dele nossa casa! Sai fora! Foge! Onde que tu mora aqui? They're breaking through cover! तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया है, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया है। असेंबल करने के बाद बहुत शानदार लग रहा है, बहुत परफेक्टली लुक दे रहा है। एक पूरा यहाँ पे आरजीबी पीसी हमने बनाया है। कस्टमर का तो दिल खुश हो गया कैबिनेट देख के, क्योंकि कैबिनेट में जो है बहुत सारे आरजीबी के मोड थे। जब कस्टमर ने कैबिनेट में आरजीबी के मोड चेंज किए तो कस्टमर बहुत खुश हुए। तो दोस्तों अगर कंपोनेंट की बात करते हैं तो सारे के सारे जो कंपोनेंट है वो हमने हाई एंड वाले इस्तेमाल किए। यहाँ पे हाई एंड गेमिंग पीसी हमने बनाया है। तो दोस्तों पहले कस्टमर यहाँ पे फुल साइज का 80s वाला बोर्ड इस्तेमाल करना चाहते थे और RTX 2060 6GB वाला ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करना चाहते थे, बट मैंने कहा कि आप बोर्ड में थोड़ा कम पैसा इन्वेस्ट कीजिए। बोर्ड हम जो है वो एंट्री लेवल का B450 चिपसेट का यूज़ कर लेंगे, लेकिन जो है ग्राफिक्स कार्ड वो आप 2060 सुपर ले लीजिए। तो यहाँ पे हमने एंट्री लेवल का B450 चिपसेट का बोर्ड इस्तेमाल कर लिया, जिसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये। और जो बाकी भी जो पैसा था वो हमने ग्राफिक्स कार्ड में इन्वेस्ट कर दिया। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा ग्राफिक्स कार्ड लगा लिया। तो कस्टमर काफ़ी खुश हुए सजेशन से, उनका काफ़ी फायदा हुआ, उन्हें एक बड़ा ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे मिल गया, जिससे उन्हें गेमिंग में काफ़ी अच्छे FPS मिले। तो दोस्तों अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो एकदम परफेक्ट रहेगा, धांसू रहेगा, जहर रहेगा ये गेमिंग के लिए। हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके देख लिए जो कि बहुत शानदार चल रहे हैं, काफ़ी अच्छे हमें FPS मिल रहे हैं, 100+ FPS हमें इसमें मिल जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं जिसके लिए आपका बजट 90,000 रुपये 90,000 रुपीज़ है, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि परफेक्ट रहेगा हाई एंड गेमिंग के लिए, 4K गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए, और अगर आप चाहें तो एडिटिंग के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार रहेगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या है। तो जो CPU जो प्रोसेसर हमने चूज़ किया उसकी कॉस्ट है 16,750 रुपये। 16750 में ये प्रोसेसर आपको मिल जाएगा। जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये। 7,500 में 7,500 में ये बोर्ड आपको मिल जाएगा। जो रैम हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये। 7,500 में रैम आपको मिल जाएगी। जो SSD हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये। 3,500 में SSD आपको मिल जाएगी। जो हार्ड डिस्क हमने चूज़ की उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये। 3,500 में ये हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। जो कूलर हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 6,000 रुपये। 6,000 में ये कूलर आपको मिल जाएगा। जो कैबिनेट हमने चूज़ किया उसकी कॉस्ट है 5,200 रुपये। 5,200 में कैबिनेट आपको मिल जाएगा। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 33,500 रुपये। 33,500 में ये ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाएगा। तो पूरा जो पीसी बनके कंप्लीट हुआ है वो है 90,000 रुपीज़ में, 90,000 रुपये में पूरा पीसी बनके कंप्लीट हुआ है, जो कि बहुत शानदार है। इस बजट के अंदर एक बहुत ही हाई एंड यहाँ पे हमने पीसी बनाया है गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर परचेस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला पीसी परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.on.computer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लाल घाटी स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते हैं, भोपाल से बाहर रहते हैं, तो हमसे कांटेक्ट करके किसी भी तरह के पीसी का ऑर्डर हमें दे सकते हैं, जो हम आपके घर पर भेज देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में, पीसी बिल्ड के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।